मिल्टन यूरोलाइन गो इलेक्ट्रिक 1.5 लीटर स्टेनलेस स्टील इलेक्ट्रिक केतली घर और ऑफिस के लिए एक बेहतरीन विकल्प है। ये 1500 वॉट की पावर के साथ पानी को जल्दी उबालती है। इसमें ऑटो कट ऑफ फीचर दिया गया है, जो पानी उबलने पर केतली को अपने आप बंद कर देता है, जिससे सुरक्षा बनी रहती है। पावर इंडिकेटर लाइट केतली के चालू होने की जानकारी देती है। इसका 360 डिग्री डिटैचेबल कनेक्टर इस्तेमाल को आसान बनाता है। मजबूत स्टेनलेस स्टील बॉडी के कारण ये टिकाऊ और साफ करने में आसान है। चाय, कॉफ़ी और इंस्टेंट सूप बनाने के लिए ये केतली बहुत उपयोगी है।